हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अर्चना जैन और द क्वीन ऑफ किचन में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे मोज़रेला चीज। बिल्कुल बाजार जैसी इलास्टिसिटी जिस चीज में होती है ऐसा चीज हम आज बनाएंगे जो पिज्जा के लिए यूज करते हैं। लेकिन इसकी कुछ सीक्रेट ट्रिक्स होती है जिसे आपको फॉलो करना है। लेकिन इसे फॉलो करने के लिए आपको पूरा वीडियो जो है आखिर तक देखना है, इसे बीच में स्किप मत करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। साइड में जो बेल आइकॉन है उस पर भी आपको क्लिक करना है। इस पिज्जा पर मैंने वही मोज़रेला चीज का यूज किया है जिसकी रेसिपी मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। आपको नजदीक से दिखाती हूँ कि कितनी स्ट्रेचनेस और कितनी इलास्टिसिटी इसमें है। बिल्कुल परफेक्ट बाजार के मोज़रेला चीज जैसी। चीज बनाने के लिए हमने फुल फैट मिल्क लिया है, 1 लीटर मिल्क लिया है। आप चाहे तो इसके लिए पैकेट का दूध भी यूज कर सकते हैं। मैंने भैंस का दूध लिया है 1 लीटर, लेकिन ये बिल्कुल भी गर्म किया हुआ नहीं चाहिए, बिल्कुल कच्चा दूध हमें लेना है। और एक तरफ मैंने थोड़ा सा पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। दूध को हमें इतना ही गर्म करना है जितना कि हम इसमें अपनी फिंगर जो है वो डिप कर सके आसानी से। इसे बिल्कुल हमें उबालना नहीं है, इसे बिल्कुल उबाल नहीं आना चाहिए। अब हम इसे चेक करते हैं कि दूध अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं। तो मैंने इसमें अपनी फिंगर डाल दी है और बहुत ज्यादा गर्म ये नहीं हुआ है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और अब इसमें डाल देते हैं विनेगर। 1 टेबलस्पून विनेगर मैंने लिया है। पूरा विनेगर एक साथ ऐड नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा विनेगर हम इसमें ऐड करते जाएंगे। तो अब 1 टेबलस्पून पूरा विनेगर मैंने इसमें ऐड कर दिया है और धीरे धीरे दूध जो है फटने लगा है। अब इसे ऐसे ही थोड़ी देर स्टर करेंगे। अगर आपको लगे कि दूध जो है प्रॉपरली कर्डल नहीं हो पाया तो फिर से इसमें थोड़ा सा विनेगर आप ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो साइट्रिक एसिड को पानी में डाइल्यूट कर कर भी आप इसमें डाल सकते हैं। दूध जो है पूरी तरह से फट गया है, इसका जो पानी है वो अलग हो गया है और छेना जो है वो अलग हो गया है। अब हम इसे एक स्ट्रेनर में निकाल लेंगे। अब हम इसे एक स्ट्रेनर में छान लेते हैं। इसे साइड में कर देंगे। स्ट्रेनर में जो पार्ट बचा है उसमें हमें इलास्टिसिटी क्रिएट करनी है। अभी ये बिखर रहा है तो हमें इसे चीज फॉर्म में लाना है। इसे हम क्विज करके पूरा पानी इसमें से निकाल देंगे। हाथ से ऐसे दबा दबा कर इसमें से पूरा जो पानी है वो हमें स्क्वीज करना है इस तरह से। इसमें बिल्कुल भी पानी रहना नहीं चाहिए। इस प्रोसीजर में थोड़ा सा टाइम लगता है। देखिए जितना निकल सके उतना पूरा पानी हमें इसमें से निकाल देना है। एंड नाउ दिस इज द टाइम ऑफ सीक्रेट ट्रिक टू मेक परफेक्ट चीज। इसके लिए हमें गर्म पानी की ज़रूरत है। जो हमने साइड में गर्म करने के लिए रख दिया था उसे लेकर चीज़ को हमें इसमें डिप करना है और बाहर निकालकर इसे इस तरह से स्क्वीज करते जाएंगे, स्ट्रेच करते जाएंगे ताकि इसमें इलास्टिसिटी जो है वो क्रिएट होती जाए। इसे हमें लगातार 3-4 मिनट तक ऐसे ही करते रहना है। बार बार हम इसे गर्म पानी में डिप करते जाएंगे और बाहर निकालकर इसे स्ट्रेच करते हुए इसमें जो पानी है उसे स्क्वीज करते रहना है। बिल्कुल इसी तरह से बार बार हमें यही प्रोसीजर करनी है। जितनी ज़्यादा बार हमें इसे गर्म पानी में डुबोकर बाहर निकालेंगे, इसे स्ट्रेच करेंगे और इसमें जो पानी है उसे स्क्वीज करते जाएंगे। जितनी ज़्यादा बार करेंगे उतनी ही इलास्टिसिटी बिल्कुल रेडीमेड मोज़रेला चीज़ जैसी इसमें क्रिएट हो जाएगी। कंटिन्यूअसली इसे ऐसे ही करते रहना है। बिना केमिकल और बिना रेनेट के बिल्कुल परफेक्ट चीज़ बनाने की यही सीक्रेट टिप्स हैं।
इस तरह से लगातार 4 मिनट तक हमने यही प्रोसेस जो है वो रिपीट की है। और आखिरी की स्टेप में हम इसमें नमक मिला देंगे। नमक को इसमें से अच्छे से मिलाना है, इसमें नमक को। और अब हम इसे नमक को मिलाते हुए थोड़ा स्क्वायर शेप देंगे इसको। और अब मैंने चिल्ड वाटर लिया है जिसमें मैंने कुछ आइस क्यूब्स भी डाल दिए हैं। और अब हम इसे चिल्ड वाटर में डिप करते हुए फिर से 1 मिनट के लिए यही प्रोसेस करेंगे। तो देखिए बाजार जैसा परफेक्ट चीज हमारा बनकर तैयार हुआ है, वो भी बिना केमिकल के और घर पर साफ सुथरे तरीके से हमने इसे बनाया। तो 1 लीटर दूध में हमारा इतना जो मोज़रेला चीज है वो निकल पाया है। आप चाहे तो ज्यादा क्वांटिटी में भी इसे बना सकते हैं, लेकिन इसे थोड़ा थोड़ा ही फ्रेशली बनाएं और यूज करें। अब मैं इसे फ्रीजर में रख देती हूँ और जब थोड़ा सेट हो जाएगा तब मैं आपको इसे दिखाऊंगी कि कितना परफेक्ट जो चीज है हमारा तैयार हुआ है। अब हम चीज को पानी में से अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे और एक क्लिंग फिल्म में हम इसे अच्छी तरह से रैप करेंगे और फ्रीज में 2 घंटे के लिए मैं इसे रख देती हूँ। फ्रिज में रखा हुआ मोज़रेला चीज हमने निकाल लिया है। इसकी क्लिंग रैप निकाल कर हमें इसे ग्रेट करना है और अब हम इसे ग्रेट कर लेते हैं। बहुत बढ़िया ग्रेट हो रहा है ये। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसकी इलास्टिसिटी, जिसके लिए मैंने एक पिज्जा बेस ले लिया है और पिज्जा सॉस मैंने इसके ऊपर लगा दिया है। पिज्जा सॉस भी मैंने घर पर ही बनाया है, इसकी रेसिपी मैं बहुत जल्दी अपलोड करूंगी। और अब हम इसे स्प्रेड कर देते हैं पिज्जा बेस के ऊपर। बहुत ही सॉफ्ट चीज बनकर तैयार है और बहुत लंबा लंबा ग्रेट हुआ है। अब मैं इसे वेजिटेबल से टॉपिंग करके बेक कर लेती हूँ। अब ये बेक हो गया है और आप देख रहे हैं कि जो चीज़ हमने इसके ऊपर स्प्रेड किया था वो कितनी अच्छी तरह से मेल्ट हुआ है। अब मैं काट कर आपको इसकी इलास्टिसिटी दिखाती हूँ। तो अब मैंने इसके पीसेस कर लिए हैं और आपको दिखा दूँ कि बिल्कुल परफेक्ट चीज़ की जो इलास्टिसिटी है वो इसमें कितने अच्छी तरह से दिख रही हैं। आप देख सकते हैं एकदम स्ट्रेच हो रहा है ये। फिर से एक पीस मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। परफेक्ट होममेड मोज़रेला चीज की रेसिपी आपको कैसी लगी इसके बारे में मुझे जरूर कमेंट करिए। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। साइड में जो बेल आइकॉन है उस पर क्लिक करना मत भूलना और मुझे जरूर कमेंट करिए। मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहता है। मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।